आज हम इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा बनाएंगे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। इसको आप लेमन टी की तरह भी पी सकते हैं, बच्चों को पिला सकते हैं। 1 साल से कम बच्चों को तो आप नहीं पिला सकते, लेकिन 1 साल से 5 साल तक के अगर आपका बच्चा है तो उसको आप 3 से 4 चम्मच दे सकते हैं। का 10 से 12 साल तक बच्चा है तो उसको आप आधा कप दे सकते हैं। और अगर बड़े लोग तो ऐसे भी पी सकते हैं, लेकिन अगर बच्चे आपका ऐसे नहीं पीते हैं तो उस पर आप थोड़ी सी शक्कर मिला के दे सकते हैं। इससे ये बहुत ही टेस्टी भी बन जाएगी और बच्चे झट से पी भी लेंगे। इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जी, नॉर्मल सर्दी जुकाम बुखार के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, लेकिन ये जो अभी कोरोना का टाइम आ रहा है, ये जो अभी हमारे महामारी फैली है, इसमें ये बहुत ही अच्छी है। इसको पीने से हमारी इम्यूनिटी बहुत ही स्ट्रांग होगी। तो शुरू करते हैं बनाना। ये मैं 4 लोगों के लिए बना रही हूँ। इसके लिए मैंने 5 कप पानी ले लिया ताकि हमारा ये बॉईल होके 4 कप रह जाए। तो इसके लिए अब हम डालेंगे इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा, ये डाल देंगे। इसको तोड़ के हम डालेंगे। दालचीनी जो है ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छी होती है, कफ के लिए भी बहुत अच्छी होती है ये। और ये हमने 3 छोटी छोटी इलायची ली हैं। अगर आपके पास इलायची का साइज बड़ा है तो आप 2 ले लीजिए। ये छोटा साइज है इसलिए मैंने 3 ले ली हैं। तो इनको भी हम खोल के डालेंगे इसमें। ये 4 मैंने लौंग ले ली हैं और ये 8 से 10 तुलसी के पत्ते हैं, ये डाल देंगे। ये मोटी इलायची है, इसके अंदर से हम सीड्स डाल देंगे क्योंकि ये काफी गर्म भी रहती है। अब हमने ये कोई 6 से 7 काली मिर्च के दाने लिए, ये डालेंगे, लेकिन इनको हम क्रश करके डालेंगे। काली मिर्च का पाउडर ना डालें, क्योंकि अगर आप बच्चों को पिलाएंगे तो इसका काली मिर्च को जब हम छान भी लेंगे तो भी उसका पाउडर साथ में आ जाएगा और उनको तीखा लगेगा। अगर हम ऐसे क्रश करके डालेंगे तो छानने से ये सारा निकल जाएगा। ये 1 इंच के करीब अदरक का टुकड़ा, इसको भी हम कद्दूकस कर लेंगे और ये भी डाल देंगे इसमें। वन थर्ड स्पून हम इसमें हल्दी डालेंगे। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो आप वो भी डाल सकते हैं इसमें। अब हम इसमें एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का डालेंगे। गुड़ भी हमारा एलर्जी दूर करने में बहुत हेल्प करता है। अब हम इसको बॉईल कर लेंगे। इसको 10 मिनट तक बॉईल करेंगे हम। तो ये अच्छे से उबलना शुरू हो गया। तो अब हम इसकी गैस थोड़ी कम कर देंगे। अब हम इसको 10 मिनट तक सिम गैस पे उबालेंगे। इसको अच्छे से उबाल आ जाए इसका, और सारे जो भी हमने इसमें इंग्रेडिएंट्स डाले हैं उनका अच्छे से असर पानी में आ जाए, तो उसके बाद हम इसको बंद करेंगे। तो ये पानी हमारा 4 कप बच गया है। तो अब हम इसको गैस बंद कर देंगे। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच लेमन जूस डालेंगे। आप इस ड्रिंक को जरूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। आपकी इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग करेगी, और दूसरा ये हमारा कोरोना से लड़ने में बहुत हेल्प करेगी। तो बाकी 2 गज की दूरी, मास्क है जरूरी, वो तो हमें करना ही पड़ेगा, वो भी कीजिए, ड्रिंक पीजिए। तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें, बनाएं, इसको खुद भी पिए, बच्चों को भी पिलाएं। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।